दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और सभी दोस्तों को। हमारी आंखों में कम से कम 10 किलो मिट्टी जा चुकी है। एकदम इतना खतरनाक सीन चल रहा है। हेलो वन, कैसे सभी? आपका होस्ट आपका तो निद्र इंतजार। डर का माहौल, जीवन भरी जिंदगी, बहुत तेज तूफानी बारिश हो रही है। हम आपको थोड़ा नज़ारा दिखाते हैं। हमारे पीछे देख सकते हो, तो सावधान रहिए, सुरक्षित रहिए, सतर्क रहिए और नज़ारे देखिए। दोस्तों देख सकते हैं, बेधड़क दिल में डर लेके चलते हुए कि हिसाब से माहौल खराब चल रहा है। और हमारे पीछे देख सकते हैं एकदम माहौल बहुत खराब हो गया है। तो दोस्तों देख सकते हैं कैसे तूफानी आंधी चल रही है। डर का माहौल, जीवन भरी जिंदगी। हम एकदम खुले इलाके में रोड पे खड़े, एकदम डर का सामना करते हुए देख सकते हो। एकदम हमारे बालों की हालत देख सकते हो कैसे होगी, एकदम भंगार जैसी। देख सकते हो दोस्तों कैसे आंधी चल रही है। खौफनाक नज़ारे के साथ नीचे भी देख सकते हो। दोस्तों हमारी आंखों में कम से कम 10 किलो मिट्टी जा चुकी है। एकदम इतना खतरनाक सीन चल रहा है, एकदम फिल्मी स्टाइल, लेकिन ये रियलिटी है और सच्चाई से हम इंसान दब नहीं सकते। मेरी आंखों में कम से कम 100 किलो मिट्टी जा चुकी है। नज़ारे देख सकते हैं, एकदम आंधी तूफान खतरनाक, एकदम बेमिसाल। देखिए आंखों के सामने नज़ारे देखिए, और देखिए पेड़ भी गिर चुका है। हमारे साथ बने रहिए एकदम खौफनाक मंजर के साथ। तूफानी हवा और शीत लहर तो नहीं चल रही है, लेकिन बौछार हो रही है। और ये देख सकते हैं एकदम खौफनाक मंजर के साथ। दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना और सभी दोस्तों को शेयर करना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बाय बाय। साइन फॉर विद इंतजार। जय महाकाल।